बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। अस्सलाम वालेकुम जी। SSE इलेक्ट्रॉनिक चैनल में खुशामदीद जी। हमारे पास आज एक यूज़र आया है जी रिपेयर होने के लिए। तो इसको देखते हैं क्या प्रॉब्लम है और इसको कैसे रिपेयर करना है जी, आपको दिखाते हैं। इसको हमने प्लग इन कर दिया है 220 वोल्ट AC में। इसको ऑन करके देखते हैं जी। वर्क नहीं कर रहा है, जिसको हल्का सा से घुमाते हैं ताकि पता चले तो काम कर रहा है। जब बिल्कुल ख़त्म हो गया है जी, ये देखें ये चल पड़ा है जी, लेकिन बिल्कुल स्लो और कोई पावर नहीं है इसमें। तो अभी इसको खोल देखेंगे जी क्या प्रॉब्लम है और इसको कैसे रिपेयर करना है। अभी इसको खोल लेते हैं जल्दी, फिर आपको दिखाते हैं जी। चल तो रहा लेकिन जी पावर नहीं है, बंद करके चलाएँ जी बिल्कुल नहीं चलता। तो बहुत जल्दी जल्दी खोल लेते हैं जी। व्हाइट हाउस हुकाम का कहना था कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी में कमी के लिए सदर ट्रंप के बयान हौसला अफजा है। सदर ट्रंप चाहते हैं कि दोनों ममालिक बाहमी तनाज़ात डायलॉग से हल करें। सदर ट्रंप 24 फरवरी से भारत का रूस का दौरा करेंगे। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ऑस्कर अवार्ड को भी सियासी मैदान में ले आए। अच्छा हाँ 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 अच्छा हाँ सही है वो तो मुल्ला महंगी महंगी। मोटर को हमने खोल लिया, एक बार निकाल लिया है। अब इसको चेक करते हैं कि क्या फॉल्ट है जिसमें। हमने सीरियस में लगाया हुआ है जी, इसको चला के देखते हैं जी। ये देखें जिस बार का कर रहा है जी कार्बन, इस वाला कार्बन कम स्पार कर रहा है। तो देखें आपको नजर आ रहा होगा इस मोटर में जो फॉल्ट है। अब उसको मीटर से चेक करेंगे जी। और मीटर से चेक करते हैं इसकी फील्ड्स को। अब मीटर से जी हम इस मोटर को चेक करते हैं जी। इस मोटर का आर्मेचर ख़राब है, फील्डें ख़राब हैं जी। ये है जी फील्ड, ये तीनों हम बता रही है जी। फील्ड जली हुई है। इस फील्ड का फॉल्ट है, जल गई है जी है भी सिल्वर में जी, सिल्वर वाइंडिंग है। इस फील्ड को चेक करते हैं जी। ये 22 में बता रही है जी, ये फील्ड ठीक है। इसकी ये फील्ड ठीक है जी, ये फील्ड जली हुई है और सिल्वर में है जी। ये इसी वजह से वो बहुत ज़्यादा से पार कर रहा था कम्यूटेटर और कार्बन इसके। तो ये मोटर जी सिल्वर वाइंड है, ये भी और इसका आर्मेचर भी। तो इसको अगर हम वाइंड भी करेंगे तो वाइंड का भी उतना खर्चा आ जाएगा जितना जो नई मोटर का ख़र्चा होता है सिल्वर का। तो इससे बेहतर है जी हम नई मोटर लगाएंगे जिसमें
अगर जो कॉपर में होती तो हम इसको वाइंड कर देते, खर्चा कम होता है जी। तो ये नई मोटर है जी, ये कॉपर की वाइंडिंग में है, तो हम इसको डाल देंगे जी, तो इंशाल्लाह जी बिल्कुल ओके हो जाएगा सिस्टम। ये स्लो में है, स्लो में से कॉपर करने से खर्चा ज़्यादा आता है, हमारी मेहनत भी ज़्यादा, मजदूरी भी ज़्यादा होती है, तो फिर बात नहीं बनती जी, ज़्यादा खर्चा जो हो जाता है। अब जो नई मोटर डालेंगे जी, तो अभी आपको दिखाते हैं जी, इस मोटर को चला के दिखाते हैं जी कि ये कितना शराब अदा कर रही है, और आपको फ़र्क भी नजर आ जाएगा जी कि क्या फ़र्क है इस मोटर का और इस मोटर का। ये कि देखें जिसका कम्यूटेटर आपको दिखा रहे हैं जी, ये देखें जी मोटर जा रही है, बिल्कुल हल्का सा शरारा निकल रहा है जी, बिल्कुल ठीक है जी, हल्का शरारा आएगा। तो अब हम इसको ब्लेंडर में लगा देंगे जी, ग्राइंडर में। अभी आपको दिखाते हैं इसकी फिटिंग। ये है जी इसकी फिटिंग, इसकी बॉडी आ गई है जी, इस बॉडी को हम यहाँ पर फिट करेंगे इस ब्लेंडर को जी, इस जूस मोटर को कर देंगे फिट। फिर आपको दिखाते हैं इसके कनेक्शंस। ये जी मोटर लग चुकी है जी, अब इसके नट्स लगाते हैं जी। नट को अच्छी तरह टाइट करें जी, बहुत ज़्यादा भी टाइट ना करें क्योंकि ये नीचे प्लास्टिक होती है, टूट जाती है, लेकिन इतना करें जितना कि ये बर्दाश्त कर सके और मोटर इजीली चल सके। ये हो गई हैं जी, इसके नाट हमने टाइट कर दिए हैं जी। अब आपको इसके कनेक्शन दिखाते हैं जी। इस मोटर का कनेक्शन करते हैं अब। ये एक वायर है जी, तो ये एक वायर आ रही है, इस पर स्लीव्स डालें जी पहले। इन दोनों को आपस में जोड़ दें। ये हमारी 220 वोल्ट की वायर आ रही है जी, इस पर सोल्डर कर दें हल्का सा ताकि कोई लूजिंग और शॉर्टेज ना हो। सोल्डर से ये अच्छा होता है जी, कोई लूजिंग और कोई शॉर्टेज नहीं होती इसमें। इसके बाद इस पर स्लीप लगा दें ताकि ये किसी भी और वायर को टच ना कर सके और कोई शॉर्टेज ना हो जाए। सिक्योरिटी के लिए, प्रोटेक्शन के लिए स्लीप को लगाना ज़रूरी है जी। ये स्लीप लग गया जी, तो स्लीप के बाद जी आपको दिखाते हैं जी, ये है इसका स्विच फंक्शन। इस पे इसको यहाँ पर सोल्डर कर देंगे जी हम। जी हाई लो स्पीड्स लगी होती हैं इसकी, तो
इस वायर को हम इधर लगा देंगे जी, फिर इधर जैकेट वायर लगा होता है स्लो स्पीड करने के लिए, तो हाई स्पीड के लिए भी होता है। इधर जैकेट करंट होता है जो, वहाँ पे इसको सोल्ड कर देंगे जी। ये दोनों करंट इसमें आते हैं। ये सोल्ड हो गया जी। तो हमारी मोटर के कनेक्शन हो चुके हैं जी, कनेक्शंस। तो अब हम इसको चेक करेंगे जी। इसको फिट कर देंगे जब हम। ये वायर सिर्फ कर देंगे ताकि किसी से टच ना हो। इन वायर को अभी एहतियात से तरफ कर लें जी, ताकि किसी से टच ना हो सकें। इसकी कर दें फिटिंग, हम सबको दिखाते हैं जी इस मोटर की कारकर्दगी। ये है जी इस मोटर का फूल फ्लावर्स, ये हमने इस पर लगा दिया है जी। अब इस मोटर को लगाते हैं जी हम 220 वोल्ट में। फिर अब दिखाते हैं जी। 220 वोल्ट हमने कनेक्ट कर दिया जी। ये देखें जी, ये हमारी मोटर बिल्कुल ठीक हो चुकी है जी। अब जो जोर भी लगा रही है जी, जितना भी दबाएंगे नहीं मोटर है जी, कोई पार्ट नहीं इसको। तो जी हमारी दूसरा हो चुकी है बिल्कुल ओके जी। मज़ीद अच्छी ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट्स और शेयर करें जी। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़ जी।